इलाज के दौरान मौत का कोई कारण कोतवाली थाना क्षेत्र में हॉस्पिटल में एक सुबह-सुबह एक 5 साल के बच्चे की मृत्यु का मामला सामने आया है, जिसमें बच्चा कुछ दिनों से लंग्स की बीमारी से ग्रसित था, जो इलाजरत था। इलाज के दौरान उसकी मृत्यु हो गई है। परिवारजनों ने डॉक्टरों पर आरोप लगाकर हंगामा किया था। अभी परिवारजनों को समझाया गया है और उसका पीएम पैनल द्वारा कराया जा रहा है और मर्ग पंजीबद्ध करके जाँच में लिया जाएगा और जाँच के बाद जो भी तथ्य आएँगे, उस पर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। बच्चा कहाँ पे था, कौन सा? बच्चा का नाम रुद्र बताया जा रहा है और अभी जाँच के बाद और भी तथ्य आएँगे, उसमें शामिल किया जाएगा।